हेलो एवरीवन, दिस इज प्रतीक्षा फ्रॉम कैड सेंटर। तो कैसे हैं आप लोग? अब आपको पता चला होगा कितने सारे जॉब्स हैं सिविल इंजीनियर्स के लिए, इंटीरियर डिजाइनर्स के लिए, आर्किटेक्चर्स के लिए। अब सारी स्टडी, जॉब मार्केट की स्टडी आपकी हो गई होगी कितनी, क्योंकि इतने सारे वीडियोस आपने देखे होंगे। ठीक है, अगर सारे वीडियोस आपने नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में सारे वीडियोस की लिंक मैंने दी गई है, तो सारे वीडियोस आप जरूर देखना। ठीक है, तो आपको पता चलेगा कि कौन से सॉफ्टवेयर्स की नीड है, कौन से जॉब्स है, कौन सी पोजीशन है सिविल इंजीनियर्स के लिए, इंटीरियर डिजाइनर्स के लिए, और इंटीरियर डिजाइनर का वर्क क्या रहता है, सिविल इंजीनियर्स का वर्क क्या रहता है। तो ये सब आपको पता चलेगा इस वीडियो के थ्रू। ओके, तो चलिए पहले तो हम सुनते हैं हमारे प्रोडक्ट एडवोकेट क्या कह रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द सेक्शन ऑफ जॉब स्टडी। दिस इज कौस्तुभ पानसे, प्रोडक्ट आर्किटेक्ट, डिजाइन योर ओन यूनिवर्सिटी। लेट्स फर्स्ट अंडरस्टैंड व्हाट इज दिस सेक्शन ऑल अबाउट। Guys, when we conducted the survey for student, about 500 people have filled a survey. The major pain area of student that in which we need to support them according to the survey is interview preparation. So for that reason, to prepare you for the interview, we have created this section. Yeah, so let me allow me to explain it one by one. Now, why you have to see this video, why you have to do take notes on this? See, the first reason is why you have to do it is you have to study the job market, because in a market, in a job kind of market, there are a lot of companies. So we want you to make very rational choices. So first study job market, then once you understand market, then set your goal that I want to work in this profile, I want to set vision, I want to become like this person, I want to achieve this much salary. And then once you have set a goal, then you go for interview preparation, begin your interview preparation, right? Now, what is the whole agenda? See, my entire team is working with you, we are conducting interviews, and we have found out that students are not even aware of the name of the company. So imagine you want to work in a multinational company, but you don't know their names. So forget about their job profile, their clients, projects, everything. So here, in every video, we will improve your knowledge just by 1%. We will improve your information by just 1%. Now you do it for 6 months. So from this knowledge, you will have the entire market study done. So you can make very good choices. Second reason is, how do you prepare yourself for an interview? Because most of you are fearful about the interviews for a simple reason, you don't know what would be asked in that interview. So my recommendation is, whenever you are seeing this video, come with a diary, prepare notes. Yeah, you make a special job study diary. And finally, explore the employer's website. That is very, very important. Because I have to prepare this video in a short while, I cannot explore it on my own. So you take your own time and explore it. The third point is, what you have to do when you do this. It's a very simple process. First thing is, you analyze your skills. I will be telling you what kind of skill requirement is there in the market. There are three kind of skill requirement for any job profile. One is software skills, other is design skills, and third is soft skills. Yeah. So every company, depending upon, will have variable requirement in the three areas. So all these three areas, now analyze your skills. Yeah, how much designing skills you have, what kind of software skills you have, and what kind of soft skills you have. Yeah, and once you do this, just become aware of two things. What are these two things? These two things are, whenever you were seeing that video, were you having a sense of self-belief? Were you feeling confident in that area? Just be aware of that and note down those points. Now, you also see, fear is a very good indicator. Fear only means that you are not prepared in that area. So if they are asking, let's say for example, this video, if this is asking you to have excellent spoken English skills and you feel fearful, agar aapko dar laga hai, to iska matlab aap wahan pe prepared nahi ho. तो ये जो फियर है उसके भी पॉइंट आप नोट डाउन करो, यहाँ पे टेंशन हो रहा है, स्ट्रेस हो रहा है, ये इसको मेंशन करो। अभी क्या करना है कि जिस पॉइंट पे आपको कॉन्फिडेंट फील हो रहा है उसको वैसे ही मत छोड़ो, वेरीफाई करो, देखो उस पे कोई असाइनमेंट सॉल्व करके, कैट सेंटर के ट्रेनर से जाके मिलो, पूछो कि सर ये मेरे स्किल्स बराबर है क्या, अपने लाइफ के ये पॉइंट देखो, है ना। अभी जहां पे आपको फियर महसूस हो रहा है, सिंपली आपको जाना है यूनिवर्सिटी में, लॉग इन कीजिए, मैंने इस वीडियो में मेंशन किए हैं, उस सेक्शन में जाइए और खुद उसका प्रिपेयर कीजिए। या सो दैट इज हाउ यू हैव टू गो अबाउट द बिजनेस। अब आपको पता चला होगा कि ये वीडियो देखना क्यों जरूरी है, इससे आपको क्या मिलेगा, क्या क्या मतलब क्या क्या जॉब ओपनिंग्स है, ये सब आपको इस वीडियो से मिलेगा। तो चलिए देखते हैं आज की ओपनिंग कौन सी है।
तो आज की जॉब ओपनिंग है रेविट स्ट्रक्चर या फिर बीम टेक्नीशियन की। तो रेविट स्ट्रक्चर्स मतलब क्या है, बीम टेक्नीशियंस क्या है, तो इनका जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है, ये वर्क क्या करते हैं, तो थोड़ा सा इसके बारे में हम बता सकते हैं। तो रेविट स्ट्रक्चर तो नाम में ही दिया है कि रेविट मतलब क्या, कि उनको रेविट के ऊपर काम करना पड़ेगा। अब इनकी पोजीशन, इनका डिस्क्रिप्शन क्या है, डे टू डे लाइफ में ये क्या करते हैं, तो चलिए उसके बारे में हम थोड़ा पता करते हैं। तो रेविट स्ट्रक्चर का काम क्या रहता है, 3D मॉडल डेवलपमेंट रिक्वायर LOD इन ऑटोडेस्क रेविट स्ट्रक्चर मॉडल इन मेंटेनेंस एंड ओनरशिप। अब रेविट स्ट्रक्चर का पहला काम क्या है, 3D मॉडल डेवलप करना होता है, रिक्वायर LOD मतलब क्या है, लेवल ऑफ डेवलपमेंट। अब ये लेवल ऑफ डेवलपमेंट जो है वो बीम का एक कंसेप्ट है, बीम जो बिल्डिंग इंफॉर्मेशन मॉडलिंग जो रहता है उसके ऊपर ये LOD का एक कंसेप्ट रहता है। मतलब LOD क्या है, LOD एक 5-6 टाइप्स रहते हैं LOD के, जैसे कि LOD 100 रहता है, LOD 200 रहता है, 300, 350, 400 एंड 500, ये जो है ये LOD के टाइप्स है। अब रिक्वायर्ड LOD मतलब क्या, कि उन्हें LOD के ऊपर काम करना पड़ता है। अब LOD क्या रहता है, कि जैसे कि मैंने बताया 5-6 टाइप्स तो है LOD के। अब LOD बेसिक क्या रहता है, बेसिक LOD क्या है वो मैं बताती हूँ। LOD बेसिक रहता है LOD 100 जो पहले ज़माने में यूज़ करते थे। LOD 100 मतलब क्या, उसमें आपको ज़्यादा कुछ डिटेल नहीं दिया होगा, सिर्फ आपको ऑटोकैड का प्लान भी नहीं दिया होगा, आपको सिर्फ एक खाली प्लान दिया होगा, उसके ऊपर आपको काम करना पड़ेगा। मतलब उसके अकॉर्डिंगली आपको सारा काम जो है वो दिया रहेगा, करना पड़ेगा। मतलब उसके अंदर कुछ डॉक्यूमेंट नहीं रहेंगे, एस्टिमेटेड डॉक्यूमेंट्स नहीं रहेंगे, या फिर शेड्यूलिंग के डॉक्यूमेंट्स नहीं रहेंगे, कुछ नहीं रहेगा, सिर्फ आपको एक प्लान दिया गया होगा, उसके अकॉर्डिंगली आपको काम करना पड़ेगा। ये बेसिक LOD है जो LOD 100 है। अब LOD 500 जो टॉप की LOD है, मतलब जो ज़्यादातर इंडस्ट्री में क्या करते हैं, LOD 500 यूज करते हैं। तो LOD 500 मतलब क्या, जैसे कि मैंने बताया LOD 100 में सिर्फ आपको प्लान दिया रहता है। अब LOD 500 में क्या रहता है, कि LOD 500 में प्लान तो दिया रहेगा, प्लस आपको 3D मॉडल भी दिया होगा उसका, प्लस आपको क्या करेंगे, एस्टिमेशन दिया होगा, प्रॉपर डॉक्यूमेंट जो लगते हैं आपको, वो सारे डॉक्यूमेंट आपको LOD 500 में प्रोवाइड किए होंगे। तो उसके अकॉर्डिंगली आपको क्या करना है, आपका शेड्यूलिंग, आपका जो काम रहता है वो उसके अकॉर्डिंगली करना पड़ता है। मतलब LOD 500 में आपको सारे डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करते हैं, सिर्फ आपको क्या करना पड़ता है, 3D मॉडल डेवलप करना पड़ता है। तो ये LOD 500 रहता है। ये जो LOD है ये बीम के कंसेप्ट के ऊपर बनाया है। मतलब बीम जो है वो LOD के अकॉर्डिंगली ही, बीम जो है वो LOD के ऊपर ही काम करता है। अगर विदाउट LOD आप बीम पे वर्क नहीं कर सकते, ठीक है। तो इनका क्या है कि 3D मॉडल डेवलप करना पड़ता है, रिक्वायर्ड LOD मतलब आपको LOD 500, 400 जो भी आपको LOD दी गई है उसके अकॉर्डिंगली आपको काम करना पड़ता है। इन कहाँ पे, लेकिन ये रेविट स्ट्रक्चर ऑटोडेस्क का जो सॉफ्टवेयर है रेविट स्ट्रक्चर, उसके अंदर आपको ये काम करना पड़ता है, ठीक है। देन डेवलपिंग हाई क्वालिटी ड्राइंग्स विद द रिक्वायर्ड प्लान सेक्शन डिटेल्स, पिकिंग अप ड्राइंग मार्कअप्स एक्सेट्रा। जैसे कि मैंने बताया LOD 500 में आपको सारे डॉक्यूमेंट्स दिए गए होंगे, तो वैसे इन्होंने दिया है कि आपको क्या करना है, हाई क्वालिटी ड्राइंग डेवलप करनी है, प्लान सेक्शन डिटेल के रिक्वायरमेंट के अनुसार, फिर ड्राइंग मार्कअप के अनुसार आपको क्या करना है, हाई क्वालिटी ड्राइंग्स डेवलप करने होंगे, ठीक है। देन यूज एंड डेवलपमेंट ऑफ इन हाउस प्लगइन्स एंड टूल्स फॉर प्रोडक्टिविटी इन्हांसमेंट। तो ये सब जो है वो किसका काम है, रेविट स्ट्रक्चर्स का या फिर बीम टेक्नीशियन का ये काम है। मतलब डे टू डे लाइफ में आपको ये सब करना पड़ेगा अगर आप रेविट स्ट्रक्चर या बीम टेक्नीशियन बनते हो तो, ठीक है। अब ये जो जॉब वैकेंसी है कौन सी कंपनी की तरफ से है, तो कंपनी की वेबसाइट है zenithengineers.com। अब जेनिथ कंपनी की तरफ से ये वैकेंसी आई है। अब जेनिथ कंपनी क्या है, इंजीनियर्स आर्किटेक्ट कंस्ट्रक्शन मैनेजर, ये एक कंस्ट्रक्शन कंपनी है, इनका लोगो आप देख सकते हो। अगर आपको जेनिथ के बारे में ज़्यादा इंक्वायरी चाहिए, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इनकी लिंक प्रोवाइड की गई है, आप वहाँ से जाके आप जेनिथ के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ले सकते हो, ठीक है। अब जेनिथ का मैंने एक प्रोजेक्ट, सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट मैंने यहाँ पे डाला है, वो है एप्पल कैंपस का स्टीव जॉब्स ऑडिटोरियम शोरिंग। अब ये शोरिंग जो है वो रेविट स्ट्रक्चर में बनाई है। उनके वेबसाइट पे आपको बहुत सारे प्लान्स मिलेंगे, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मिलेंगे, तो मैंने इनका एक ही प्रोजेक्ट लिया है एप्पल कैंपस का। तो ये जो शोरिंग है, ऑडिटोरियम की शोरिंग जो है वो रेविट स्ट्रक्चर में बनाई है। तो आप देख रहे होंगे कि ये हाई क्वालिटी एप्पल का, एप्पल मतलब हाई क्वालिटी प्रोजेक्ट है ये। तो उनका प्रोजेक्ट भी क्या किया है, जेनिथ कंपनी ने लिया हुआ था, तो उनका रेविट स्ट्रक्चर के ऊपर उन्होंने ऑडिटोरियम की शोरिंग बनाई है। तो अगर आप सोचो, अगर आप इस कंपनी में प्लेस होते हो, तो आपको ऐसी बड़े बड़े प्रोजेक्ट पे काम करने को
काम करने का मौका मिलेगा। लेकिन उसके लिए आपको क्या चाहिए, रेविट स्ट्रक्चर आना चाहिए और कौन से सॉफ्टवेयर की नीड है, तो थोड़ा सा वो भी देखते हैं कि सॉफ्टवेयर कौन से चाहिए। पहले तो इसका स्क्रीनशॉट देखते हैं, उनका मेल आया था तो उनका स्क्रीनशॉट मैंने डाला है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जाके मतलब आप चेक कर सकते हो कि क्वालिफिकेशन क्या चाहिए या फिर उनकी रिक्वायरमेंट क्या चाहिए, आप यहाँ पे देख सकते हो। अब एक्सपेक्टेशंस क्या है, अगर आपको जेनिथ पे काम करना है, जेनिथ कंपनी में प्लेस होना है, एप्पल जैसे बड़े प्रोजेक्ट पे आपको काम करना है, तो उनके एक्सपेक्टेशन पहले जानते हैं। तो एक्सपेक्टेशंस क्या है, एक्सेलेंट हैंड्स ऑन स्किल्स विद ऑटोकैड एंड रेविड, मतलब आपको ऑटोकैड आना चाहिए एंड रेविड सॉफ्टवेयर भी आना चाहिए। नॉलेज एंड अंडरस्टैंडिंग ऑफ US ड्राफ्टिंग स्टैंडर्ड्स इज ए प्लस, मतलब क्या कि आपको US ड्राफ्टिंग के जो स्टैंडर्ड्स देते हैं उनका नॉलेज होना चाहिए। अब US ड्राफ्टिंग के डायमेंशंस वगैरह तो सेम फीट, इंचेस, मीटर, सेंटीमीटर में ही लेते हैं, लेकिन कुछ ड्राफ्टिंग के उनके कंसेप्ट अलग हो सकते हैं इंडिया से अकॉर्डिंगली, ठीक है। तो उनके जो कंसेप्ट है वो भी आपको आने चाहिए, उनका नॉलेज होना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए US ड्राफ्टिंग की। अगर वो है तो वो आपका प्लस पॉइंट होगा, ऐसे ज़रूरी नहीं है कि आपको वो आना ही चाहिए, लेकिन अगर आता है तो वो आपका प्लस पॉइंट होगा। देन नॉलेज ऑफ पैरामेट्रिक मॉडलिंग डायनेमो इज़ अ प्लस, ये भी प्लस पॉइंट होगा अगर आपको पैरामेट्रिक मॉडलिंग आती है तो। और पैरामेट्रिक मॉडलिंग क्या रहती है, तो पैरामेट्रिक मॉडलिंग एक ऑटोडेस्क मतलब रेविट का एक प्लगइन है, मतलब जो डायमेंशंस के ऊपर रहता है, अगर वो भी आपको आता है तो वो भी आपका प्लस पॉइंट रहेगा। मतलब अगर बेसिक आपको ऑटोकैड सॉफ्टवेयर और रेविट सॉफ्टवेयर आता है तब तो आप एक्सीलेंट हो उसमें, तब तो आप प्लेस हो ही सकते हो, लेकिन अगर आपको US ड्राफ्टिंग के स्टैंडर्ड्स का जो नॉलेज रहता है या फिर पैरामेट्रिक मॉडलिंग का नॉलेज रहता है तो वो आपके प्लस पॉइंट होंगे। तो ये सब आप कहाँ से सीखोगे, तो पहले तो हम थोड़ा पता करते हैं कि ऑटोकैड सॉफ्टवेयर है क्या। तो चलिए देखते हैं हम ऑटोकैड का एक वीडियो। सो आई प्रोवाइड drafting services for interior designers. I find AutoCAD to be one of the most favorite tasks that I do. AutoCAD is one of the most versatile tools. I find it very intuitive and very helpful and very easy to get the job done. AutoCAD is the most important program. It's like a common language. अब आपको पता चला होगा कि ऑटोकैड रेविट सॉफ्टवेयर है क्या, बाकी अब ये आप सब सीखोगे कहाँ से, तो इसके लिए हमने एक डिजाइन योर ओन यूनिवर्सिटी का एक यूनिवर्सिटी ऐड की है। मतलब हमारा डिजाइन योर ओन यूनिवर्सिटी का एक प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे आप ये सब कोर्सेज सीख सकते हो। अगर आप यूनिवर्सिटी को सब्सक्राइब करते हो तो ये सब आप सीख सकते हो, तो उसके लिए आपको यूनिवर्सिटी को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, ये कोर्स बाय करना पड़ेगा। तो जल्दी से जल्दी यूनिवर्सिटी को सब्सक्राइब करो और ये सारे कोर्सेस आप सीख लो। अब ये सारे कोर्सेज आप कहाँ पे सीखोगे, मैं तो बता रही हूँ कि यूनिवर्सिटी पे आप ये सब सीख सकते हो। अब यूनिवर्सिटी जो है वो 1400 GB का एक प्लेटफॉर्म है, उसमें सारे कोर्सेज ऐड किए, तो इन सब में से आप ऑटोकैड रेविट कहाँ पे सीखोगे, तो ऑटोकैड कहाँ पे सीखोगे, तो स्पेस यूनिवर्सिटी में स्पेस डिजाइन में एक सेक्शन होगा, उसके अंदर मॉडलिंग फंडामेंटल का एक सेक्शन होगा, उसके अंदर आप ऑटोकैड का एक सॉफ्टवेयर होगा, वहाँ से आप ऑटोकैड सॉफ्टवेयर इन डिटेल सीख सकते हो। वैसे ही सेम रेविट सॉफ्टवेयर कहाँ से सीखोगे, स्पेस डिजाइन में मॉडलिंग फंडामेंटल में रेविट सॉफ्टवेयर आप सीख सकते हो। तो ये तो दोनों सॉफ्टवेयर जो है वो कंपनी की तरफ से था कि कंपनी को चाहिए ऑटोकैड रेविट सॉफ्टवेयर। सिर्फ ये सॉफ्टवेयर हो आएंगे आपको तो आप प्लेस हो सकते हो क्या, जरूर आप प्लेस हो सकते हो, लेकिन अगर आपको कुछ प्लस पॉइंट होंगे आपके अंदर तो उससे क्या होगा कि आप जल्दी से जल्दी प्लेस हो सकते हो। जैसे कि प्लस पॉइंट क्या रहते हैं, इंटरव्यू प्रिपरेटरी स्किल्स या फिर कम्युनिकेशन स्किल्स। अब इंटरव्यू प्रिपरेटरी स्किल्स मतलब क्या, अगर आपके प्रेजेंटेशन स्किल्स कम है, आपको इंटरव्यू में जाके आपको कुछ ज़्यादा बोलना नहीं आता, या फिर आपके कम्युनिकेशन वीक है, सामने वाला आपको इंग्लिश में बात कर रहा है लेकिन आपको कम्युनिकेट करना नहीं आता, तो वो आपको क्या करना पड़ेगा, इम्प्रूव करना पड़ेगा। तो ये सब कहाँ से इम्प्रूव करोगे, तो वो भी आप यूनिवर्सिटी को सब्सक्राइब करते हो तो ये सब आपको वहाँ पे सीखने को मिलेगा। तो यूनिवर्सिटी का फायदा तो बहुत है, आप सॉफ्टवेयर भी सीख रहे हो प्लस सॉफ्ट स्किल्स भी आप इम्प्रूव कर रहे हो आपके अंदर के जो है वो। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको यूनिवर्सिटी को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तो ये सब आप वहाँ से सीख सकते हो। अब इंटरव्यू प्रिपरेटरी स्किल्स कहाँ पे सीखोगे, तो स्किल अप सेक्शन का एक सेक्शन होगा, वहाँ पे जाके आप इंटरव्यू प्रिपरेटरी स्किल्स का एक सेक्शन है, उसमें जाके आप ये सब आपके इम्प्रूव कर सकते हो इंटरव्यू प्रिपरेटरी स्किल्स।
सेम एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स, आप एक्सीलेंट कैसे हो सकते हो कम्युनिकेशन स्किल्स में, स्किल अप सेक्शन में 5 इजी स्टेप्स टू इम्प्रूव इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स का एक सेक्शन है, वहाँ पर जाके आप क्या कर सकते हो, आपकी इंग्लिश जो है वो इम्प्रूव कर सकते हो। तो ये सब जो है वो आपको क्या करेंगे, आपके इंटरव्यू क्रैक करने के लिए एक स्टेप आपको फॉरवर्ड करेंगे, ठीक है। तो ये सब पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर इस वीडियो को देखना, नोट और पेन लेके बैठना और ये सारे पॉइंट्स नोट डाउन करना, ठीक है। अब मैं इतनी देर से बता रही यूनिवर्सिटी में ये है वो है, तो इसके लिए मैंने एक यूनिवर्सिटी का स्क्रीनशॉट दिया है इसमें, यूनिवर्सिटी में क्या क्या कोर्सेज है, जैसे कि सिविल कोर्सेज में क्या है, सिविल कोर्स पैकेजेस है, स्पेस डिजाइन है, डेली रिचुअल है, रेविट का एक प्रोजेक्ट है बेडरूम हाउस का। तो ये एक स्क्रीनशॉट देख दिया है मैंने यूनिवर्सिटी का, मतलब हमारी यूनिवर्सिटी ऐसे दिखते हैं। अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो ये सब कोर्सेज आपको सीखने को मिलेंगे, ठीक है। अगर आप इंटरेस्टेड हो यूनिवर्सिटी में और अगर आपको ये सारे सॉफ्टवेयर सीखने, तो जल्दी से जल्दी इस दिए गए नंबर पर कॉल करना या फिर आप हमें मेल भी कर सकते हो, ओके। सो थैंक यू एंड विश यू ऑल द वेरी बेस्ट स्टूडेंट्स, बाय।